हाय दोस्तों, खुशबू की रसोई में आप सबका स्वागत है। तो आज बनने वाला है पोहा। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। तो ये चूड़ा है और पोहा भी है। इसको हम लोग चूड़ा भी बोलते हैं और पोहा भी बोलते हैं। तो इसको छन्नी में रखकर, देखिए अभी छन्नी में ही है, छन्नी में रखकर बस ऊपर से पानी डालकर इसको धो दिए हैं। ऊपर से पानी डालकर धो दिए हैं और 15 मिनट के लिए इसको रख दिए हैं। तो देखिए कितना खिला खिला हो गया है। 15 मिनट हमारा हो गया है। देखिए कितना अच्छा हो गया है, एक भी नहीं चिपका है। तो अब हम लिए हैं 2 प्याज और 3 हरी मिर्च। प्याज को हम कट करेंगे। और शाम का समय था, 4 बज रहा था। 4 बजे तो हर कोई चाय पीता है, चाय पीने का समय था। तो सोचे हैं केवल चाय कैसे अच्छा लगेगा। फिर बोले हैं कि चलो हम आज कुछ बनाते हैं ऐसा कि चाय भी हमारा हो जाएगा और आप लोग के साथ रेसिपी भी शेयर हो जाएगा। तो क्यों ना हम पोहा ही बना लेते हैं। हल्का फुल्का झटपट बनेगा, हल्का भी रहेगा और हमारा रेसिपी भी हो जाएगा। तो आज हम इसी की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करते हैं। और भी तरीके हैं पोहे बनाने का, पर ये एकदम आसान तरीका है पोहा वाला। देखिए प्याज हम कट कर लेते हैं, एकदम बारीक बारीक कट कर लेना है। उसके बाद हरी मिर्च भी कट कर लेंगे। अब पोहा तो और तरीके से बनता है, पर ये वाला एकदम आसान है, एकदम झटपट बनने वाला है। आप जब भी चाहें उसको सुबह के ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं और शाम को समय बना भी सकते हैं उसको चाय के साथ। इतना झटपट बनेगा, इतना टेस्टी भी बनेगा। देखिए एकदम खिला खिला रहेगा। इसके बाद हम ले लिए हैं 100 ग्राम बादाम लिए हैं। 100 ग्राम इसको अच्छे से चुन लिए हैं कि इसमें काला दाना वाला मत नहीं हो। अब हम गैस जलाए हैं। गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। इसमें डालेंगे तेल। तेल डालने के बाद इसमें कढ़ाई गर्म था, तेल भी डाले हैं तो तेल गर्म हो गया। उसके बाद इसमें डाल देंगे बादाम। अब बादाम डालने के बाद हम इसमें हल्का सा इसको रोस्ट कर लेंगे, बादाम को भून लेंगे। बादाम अच्छे से भून लेंगे। देखिए कैसे भून रहे हैं। अच्छे से बादाम भूनने के बाद बादाम हमारा चटकने लगा है। बादाम भून जाएगा। उसके बाद हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा बादाम भी हो गया है, भून गया हमारा बादाम। अब इस बादाम को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसी तरीके से ज़रूर बनाइएगा पोहा। हम जिस तरह बना रहे हैं बहुत अच्छा लगेगा, एकदम खिला खिला लगेगा। इस तरह के एक बार ज़रूर बना कर ट्राई कीजिएगा। देखिए हमारा बादाम हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। देखिए हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए बादाम हो गया है। बादाम जिसमें फ्राई किए हैं उसमें थोड़ा सा और कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डाल देंगे। कढ़ाई तो गरम था ही, तेल भी गरम हो गया है। और इसमें डाल देंगे राई, जिसको काला वाला सरसों भी हम लोग बोलते हैं, राई भी बोलते हैं उसको। वो डाल देंगे। राई हमारा चटकने लगा। देखिए राई चटकने लगा है। इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च थोड़ा सा भूनेंगे। उसके बाद प्याज डाल देंगे। प्याज को भी हल्का ही रोस्ट करना है हमको, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, तो क्रंची क्रंची लगेगा। उसके बाद हल्दी डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे इसमें। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। देखिए हल्दी को मिक्स कर दिए, लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे इसमें। और दोनों को इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए हल्का एकदम फ्राई करना है हमको इस सबको। उसके बाद देखिए हमारा पोहा, देखिए साफ लग रहा है ना, चावल की तरह, एकदम सूखा चावल जिस तरह रहता है एकदम सूखा चावल की तरह लग रहा है। एकदम खिला खिला बनेगा। अब इसको सब मिक्स कर लेंगे इसमें हम। देखिए
कितना अच्छा लग रहा है। अभी देखिए इसको चला रहे हैं, किसी तरह भी चला रहे हैं, कहीं भी नहीं चिपक रहा है। देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है। देखिए कितना खिला खिला लग रहा है और झटपट बनने वाला है। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे हम। नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा। देखिए मिक्स करेंगे इसको। आप जब चाहें इसको बना ले, कोई झंझट इसमें नहीं है। एकदम फटाक से बनने वाला है, एकदम चटपटा भी बनेगा। जब इसको मन करे आप इसको बना लें, सुबह में बनाएं, शाम को बनाएं। देखिए फटाक से हमारा बनने वाला है। अब इसमें डालेंगे हम बादाम। बादाम को इसमें पूरा बादाम हम नहीं डालेंगे, पूरा बादाम इसमें नहीं डालेंगे। बादाम डाल के इसको मिक्स कर लेंगे और बादाम को थोड़ा सा अलग ही रखेंगे हम। देखिए हमारा पोहा बन के रेडी है। इसको हम अलग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए हमारा पोहा कितना खिला खिला लग रहा है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। अगर हमारा ये पोहा का रेसिपी अगर अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब हम आप लोग के साथ शेयर करते हैं इसको। देखिए इसे शेयर कर दिए, ऊपर से थोड़ा सा भुजिया भी डाल दिए। वो आप पूरा बादाम नहीं डाले थे, बादाम थोड़ा सा ऊपर से भी डाल दिए हैं। ये भुजिया उसको भी डाल दिए हैं। और ये हमारा रेसिपी आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। देखिए हमारा कितना अच्छा हमारा लग रहा है। अभी पानी आ गया मेरे मुंह में, मन तो कर रहा है कि अभी हम खा लेते। देखिए कि नई दोस्तों पर आप लोग के लिए बनाए हैं। पहले आप लोग इसको बताइए कि कैसा बना है। देखिए कैसा लग रहा है। मेरे इस पोहा वाले रेसिपी अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ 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 लाइक सब्सक्राइब और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसा बना है। एकदम झटपट बनने वाला है, कोई झंझट नहीं है। ओके, थैंक यू, बाय बाय।